जय हिंद दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो प्लांट है ये तो सबको मालूम होगा कि कोई ऐसा नहीं होगा जिसको ये पता नहीं हो कि ये प्लांट कौन सा है। लेकिन फिर भी आपकी नॉलेज के लिए मैं बता देता हूँ कि ये तुलसी का प्लांट है। देख सकते हैं, ये तुलसी का प्लांट है और ये तुलसी लगभग हर घर में मिल जाती है। नहीं है तो भी लगानी चाहिए इसको। ये तुलसी एक ऐसा पौधा है जो आयुर्वेद में सबसे अच्छा माना जाता है। ये हम आपके घर में नहीं है तो आप लगा लीजिए, ये सबसे अच्छा पौधा माना जाता है। इसको आप डेली में भी चाय में दूध में इसको यूज कर सकते हैं। अगर कफ है गले में